हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारा एक बार फिर न्यू वीडियो में। तो आज हम आपके लिए लाए हैं सी बी जेड। तो इस गाड़ी का स्टैंड टूट चुका है। इसमें कोई जुगाड़ करने का तरीका नहीं था, तो हमने इसमें जुगाड़ करके दिखाया आपको। तो फ्रेंड देख लीजिए किस तरह से इसमें जुगाड़ हो रहा है साइड स्टैंड का। इसमें हम एक पत्ती खरीद के लाए हैं, एक स्टैंड खरीद के लाए हैं, और ख़रीद के ला के हमने इसमें पाइप का जो इसकी चेचिस होती है उसमें से पाइप काट के इसमें पाइप फिट करके पत्ती फिट करके इसका हमने साइड स्टैंड चलाया है। तो गाइस देख लीजिए आप किस तरह से ये काम कर रहा है, क्योंकि इसका ये साइड स्टैंड था, ये टूट चुका था, कहीं गिर चुका था टूट के। तो हमने इसका